बहुत देर तक चम्मच चला के रखना। अरे मिर्ची लग गई है रुमाव तो ला रही थी ले खाली मुगले लगाओगे जो ना खाई ले तो महन पूरी को आज ने छाले अरे पानी मत पिएगा की गो शायद दीवार है तो वो जुड़ी बार दे आप 3-4 बार खवा दो ये पानी खटास का रोटी